बेटा आपको लड़का पसंद है? जी मम्मी, पसंद है। आप बताओ, आपको लड़की पसंद है? क्या बात है बेटा, लड़की पसंद नहीं है तुमको? नहीं वो क्या खराबी है हमारी बेटी में? जी कोई खराबी मुझ में नहीं है माँ, खराबी इनकी खांसी में है। आपकी खांसी एवं गले की सभी तकलीफों के लिए एलो कॉफ केयर सिरप, जो बना है एलोवेरा, तुलसी, मुलेठी, सोंठ और अनेक जड़ी बूटियों से, जो आपकी खांसी और गले की सभी तकलीफों का करे इलाज। लड़की बिल्कुल पसंद है, आप लोग कहें तो अभी शादी कर लूं? IMC लाए हैं एलो कॉफ केयर सिरप। एलो कॉफ केयर सिरप शुगर फ्री और सी तुलसी लॉजेंजेस कैंडी। स्वस्थ जिंदगी IMC।